छत्तीसगढ़ में सोशल डिस्टेंस बनाकर किया जा रहा है राशन वितरण। देखिए ये खबर। सूरजपुर जिले के अंतर्गत आने वाले सभी ग्रामों में राशन वितरण का काम सुचारू रूप से किया जा रहा है। 2 महीने का राशन मुफ्त और शक्कर चना का पैसा लिया जा रहा है। लोगों ने सोशल डिस्टेंस बनाकर राशन लेने की प्रक्रिया चालू की है। राशन दुकान के संचालक से बात करने पर पता चला कि 40 से 50 लोगों को एक दिन में राशन वितरण किया जा रहा है। कई सामाजिक संस्था द्वारा जगह जगह पहुंचकर गरीब लोगों को खाना भी खिलाया जा रहा है। सूरजपुर में सक्षम सूरजपुर के रूप में लोगों की बड़ी समझदारी देखी जा रही है, जो लॉकडाउन का पालन बखूबी निभा रहे हैं। हमारे द्वारा कई गाँवों का दौरा कर सरकारी उचित मूल्य दुकानों का जायजा लिया गया, जिसमें चंद्रपुर, देवनगर, पंडरी, धनेश्वरपुर, उमापुर शामिल है। सूरजपुर से हाशिम खान की रिपोर्ट।